मैं एयरपोर्ट से आ रहा था और मेरा टैक्सी वाला जो है हॉर्न बजाने का अत्यंत ही जल्दी में था। क्या आप भी ऐसी ड्राइविंग करते हो, या आपके आसपास जो आपके दोस्त हो वो भी ऐसी ड्राइविंग करते हैं कि बस कुछ हो और हॉर्न बजा दिया? अब आप हंसेंगे, अगर पॉटहोल भी आया है तो उसने हॉर्न बजा दिया। तो मैंने उनसे पूछा, भाई आपके हॉर्न बजाने से पॉटहोल तो नहीं हट जाएगा? तो जवाब तो ऑब्वियसली लॉजिकल ये था कि नहीं सर। तो मैंने कहा, हॉर्न क्यों बजा रहे हो? सर आदत है। आप अपने आप सोचिए, कितनी बार आप हॉर्न बजाते हो। ठीक है, ट्रैफिक जैम है, बिना वजह हॉर्न बजाकर आप नॉइस पोल्यूशन तो कर रहे हो, मगर उससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होती है? नहीं। आपकी फ्रस्ट्रेशन हट जाती है? नहीं। तो फिर हॉर्न क्यों बजाना है? मैं गाड़ी चलाता हूँ शहर में, मे बी 100 बार में से 1 बार शायद गलती से हॉर्न बजा दूं, नहीं तो बिना हॉर्न के भी उतना ही टाइम लगता है। हाँ, कोई इमरजेंसी हो हॉर्न बजाइए। कोई गलत साइड में लाइन में आपके आना चाहे, उसको वार्न करने के लिए, उसको गुस्सा करने के लिए नहीं, उसको वार्न करने के लिए, सेफ्टी के लिए हॉर्न यूज करें, मगर गुस्सा निकालने के लिए हॉर्न नहीं यूज करना है। प्लीज ऑब्जर्व हॉर्न, नॉइज पोल्यूशन एंड फ्रस्ट्रेशन, नथिंग एल्स। सी यू नेक्स्ट टाइम।